ପିଲାମାନେ ତୁମକୁ ଶିକ୍ଷା ଏକାଡେମୀକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁ। ପିଲାମାନେ ଆଶା କରୁଛି ତୁମେମାନେ ଆଜି ବିଷୟବସ୍ତୁକୁ ସଠିକ୍ ଭାବରେ ବୁଝିପାରିବ। ଆଜି ମୁଁ ବିଷୟବସ୍ତୁ ରଖିଛି ଆମ ଶିକ୍ଷାର ପ୍ରଥମ ବିଷୟ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ବା କିଏ ବା ନ ଜାଣେ, ଛୋଟରୁ ବଡ଼ ଯାଏଁ ସମସ୍ତେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଅଳ୍ପ ବହୁତ କି ଜାଣିଛନ୍ତି। ଆଜି ସେଇ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କିପରି ଦେଶକୁ ସ୍ୱାଧୀନ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଦେଶ ପାଇଁ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରସ୍ତୁତି କରିଥିଲେ ତଥା ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ରରେ କେତେ ଆଗକୁ ଶିକ୍ଷାକୁ ନେଇଥିଲେ ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଥିଲେ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମୀଙ୍କ କର୍ଣ୍ଣଧାରା, ଅର୍ଥାତ୍ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମର ଶ୍ରେଷ୍ଠ ତଥା ଲିଡ଼ର ଥିଲେ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ପୁରା ନାମ ଥିଲା ମୋହନଦାସ କରମଚାନ୍ଦ ଗାନ୍ଧୀ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ପୁରା ନାମ ଥିଲା କ'ଣ ନା ମୋହନଦାସ କରମଚାନ୍ଦ ଗାନ୍ଧୀ। ରବୀନ୍ଦ୍ରନାଥ ଠାକୁର ତାଙ୍କୁ ମହାତ୍ମା ଆଖ୍ୟା ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ଗୁଡ଼ ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଥର୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ରବୀନ୍ଦ୍ରନାଥ ଠାକୁର ମହାତ୍ମା ଆଖ୍ୟା ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ ବା ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ସେ 1869 ମସିହା ଅକ୍ଟୋବର ମାସ 2 ତାରିଖରେ ଗୁଜୁରାଟର ପୋରବନ୍ଦରଠାରେ ଜନ୍ମ କରିଥିଲେ। 1869 ମସିହା ଅକ୍ଟୋବର ମାସ 2 ତାରିଖ ଗୁଜୁରାଟର ପୋରବନ୍ଦରଠାରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। କେଉଁଠାରେ ନା ଗୁଜୁରାଟର ପୋରବନ୍ଦରଠାରେ ନା କେବେ 1869 ମସିହା ଅକ୍ଟୋବର 2 ତାରିଖରେ। ବାପାଙ୍କ ନାମ ଥିଲା କରମଚାନ୍ଦ ଗାନ୍ଧୀ ଏବଂ ମାତାଙ୍କ ନାମ ଥିଲା ବୁତୁଲି ବାଇ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ବାପାଙ୍କ ନାମ ଥିଲା କରମଚାନ୍ଦ ଗାନ୍ଧୀ ଏବଂ ମାତାଙ୍କ ନାଁ ଥିଲା ପୁତୁଲି ବାଇ ଗାନ୍ଧୀ। ସେ 1887 ମସିହାରେ ଓକିଲାତି ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ଇଂଲଣ୍ଡ ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କେବେ ଇଂଲଣ୍ଡ ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ ନା 1877 ମସିହା, କେବେ ନା 1887 ମସିହା, ସରି 1887 ମସିହା ଏବଂ 1891 ମସିହାରେ ଭାରତକୁ ଫେରି ଓକିଲାତି କାର୍ଯ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। କେବେ ଫେରିଥିଲେ ନା 1891 ମସିହାରେ, 1881 ମସିହା 91 ମସିହାରେ ଭାରତକୁ ଫେରି ଓକିଲାତି କାର୍ଯ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଅସୀମ ଚେଷ୍ଟା ଓ ଉଦ୍ୟମ ବଳରେ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନତା ପ୍ରାପ୍ତ କରିଥିଲା। ଜୀବନ ଦର୍ଶନ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ପଢ଼ିବା। ଗାନ୍ଧୀ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଜୀବନ ଦର୍ଶନ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ଆମେ ପଢ଼ିବା ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଜୀବନ ଦର୍ଶନ। ପିଲାମାନେ ତୁମେ ଜାଣିଥିବ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଅହିଂସା ଉପାୟରେ ଆମକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଜୀବନର ପ୍ରଥମ ଦର୍ଶନ ହେଉଛି ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଥିଲେ ସତ୍ୟ ପ୍ରେମ ଓ ଅହିଂସାର ପ୍ରତୀକ। ସତ୍ୟ ପ୍ରେମ ଏବଂ ଅହିଂସା ଉପାୟରେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଆମକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ହିଁ ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ସେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ସର୍ବଶକ୍ତିମାନ ବୋଲି ବିଶ୍ୱାସ କରୁଥିଲେ ସତ୍ୟ ଓ ପ୍ରେମ ମାଧ୍ୟମରେ ମନୁଷ୍ୟ ସର୍ବସ୍ୱ ହାସଲ କରିପାରିବ ବୋଲି ବିଶ୍ୱାସ କରୁଥିଲେ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ସର୍ବଦା କହୁଥିଲେ କି ଅହିଂସା, ସତ୍ୟ ଏବଂ ପ୍ରେମ ମାଧ୍ୟମରେ ଅସମ୍ଭବକୁ ମଧ୍ୟ ସମ୍ଭବ କରିହେବ ବୋଲି ସେ ମନେ କରୁଥିଲେ। ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟରେ ମନୁଷ୍ୟ ନିଜକୁ ସମର୍ପଣ କଲେ ମୋକ୍ଷ ପ୍ରାପ୍ତି ହୁଏ। ଅନ୍ୟ ଏକ ଦର୍ଶନ ତାଙ୍କର ହେଉଛି ମନୁଷ୍ୟ ନିଜକୁ ଯଦି ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟରେ ସମର୍ପଣ କଲେ ତେବେ ସେ ମୋକ୍ଷ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବ। ଜୀବନ ହତ୍ୟାର ସେ ଘୋର ବିରୋଧ ଥିଲେ ଓ ଏହାକୁ ମହାପାପ ମଣୁଥିଲେ। ନରହତ୍ୟା ବା ଯେକୌଣସି ଜୀବ ହତ୍ୟାକୁ ସେ ଘୋର ବିରୋଧ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଏହା ମହାପାପ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ସେ ବିବେଚନା କରୁଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପଢ଼ିବା ଗାନ୍ଧୀଜୀଙ୍କର ଶିକ୍ଷା ଦର୍ଶନ। ଶିକ୍ଷା ଦର୍ଶନ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ମତରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ମତରେ ଶିକ୍ଷା କ'ଣ? ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ମତରେ ଶିକ୍ଷା ହେଉଛି ଶିଶୁ ଓ ବ୍ୟକ୍ତିର ଶାରୀରିକ, ମାନସିକ ଓ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଶକ୍ତିର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଓ ସାମଗ୍ରିକ ବିକାଶ ବୁଝାଏ। ଅର୍ଥାତ୍ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କହୁଥିଲେ ଯେ ଶିକ୍ଷା ହେଉଛି ଶିଶୁ କିମ୍ବା ବ୍ୟକ୍ତିର ଶାରୀରିକ, ମାନସିକ ଓ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଶକ୍ତିର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଓ ସାମଗ୍ରିକ ବିକାଶ। ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ରରେ ସାମଗ୍ରିକ ବିକାଶ କରିବା ନିମନ୍ତେ ସେ ତାଙ୍କର ପ୍ରତିଷ୍ଠା ବଳରେ ଏକ ନୂତନ ଶିକ୍ଷା ଅଧ୍ୟାୟ ସୃଷ୍ଟି କଲେ ଯାହାକି ମୌଳିକ ଶିକ୍ଷା ଭାବେ ବିବେଚନା।
शिक्षा क्षेत्र में सामग्रिक विकास अर्थात शिक्षा क्षेत्र में समग्र प्रकार शारीरिक मानसिक आध्यात्मिक विकास करने निम्ते प्रचेषा बल एक नूतन शिक्षा सृष्टि कले मान एपर एक शिक्षा व्यवस्था प्रचलन कले जो शिक्षा व्यवस्था द्वारा शिशु किंवा व्यक्तिर शारीरिक मानसिक आध्यात्मिकता समग्र विकास हो पार व्यवहार पार एमें एक नूतन शिक्षा अध्याय सृष्टि कले जहाँकि मौलिक शिक्षा भाव परिचित ये शिक्षार ना दिया कौन ना मौलिक शिक्षा क्षेत्र शिक्षा शिक्षा क्षेत्र को हूँ सर्वश्रेष्ठ अवदान अर्थात यही जो मौलिक शिक्षा आम प्रचलन करते यह हूँ गांधीजी शिक्षा क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ अवदान मौलिक शिक्षा विषय आम वर्तमान पढ़ा जो शिक्षा मनीषर मौलिक आवश्यकता पूरण करने सहायक हुए ताकू मौलिक शिक्षा बोल कहुए जो शिक्षा मनीषर मौलिक आवश्यकता यथा खाद्य रही बासगृह एवं कार्यम जंत्रपाती तथा विभिन्न प्रकार मौलिक अवस्था पूरण करने सहायक हुए ताकू मौलिक शिक्षा कहुए महात्मा गांधी होती यार जनक भेरी इंपोर्टाट क्वेश्चन मौलिक शिक्षार जनक किए मौलिक शिक्षार जनक होती महात्मा गांधी होती मौलिक शिक्षार जनक महाराष्ट्र वार्धाठे होता शिक्षा सम्मेलन घोषणा कर मौलिक शिक्षा विषयवस्तु को सर्वप्रथम 1937 मसीह महाराष्ट्र वार्धाठे शिक्षा सम्मेलन घोषणा कर केवटारे आमको मन रखा पड़ो यही मौलिक शिक्षार विषयवस्तु सर्वप्रथम 1937 मसीह महाराष्ट्र ना के 1937 मसीह ना के ना महाराष्ट्र वार्धाठे शिक्षा सम्मेलन घोषणा कर सम्मेलन कर्णधार थे डॉक्टर जाकिर हुसैन यही सम्मेलन कर्णधार किए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन किए थे ना डॉक्टर जाकिर हुसैन यही सम्मेलन कर्णधार थे डॉक्टर जाकिर हुसैन यह वार्धा स्कीम कहुए कौन ना वार्धा स्कीम बोली कहुए मौलिक आगे आम सटाइफ दिमाकिया पड़ू मौलिक शिक्षार अन्न नाम गुड़िक मौलिक शिक्षार अन्न नाम गुड़िक वार्धा स्कीम बुनियादी शिक्षा नई तालीम ये तीनोटी मौलिक शिक्षार अन्न गुड़ा कौन वार्धा स्कीम बुनियादी शिक्षा एवं नई तालीम एबे आम पढ़ा मौलिक शिक्षार उद्देश्य प्रथम देखिए निजर संस्कृति परंपरा को सम्मान प्रदान करने विश्व दरबार यार मानवृद्धि करवा अर्थात आमर जो भारतीय संस्कृति रही परंपरा को सम्मान करवा एवं विश्व दरबार यार मानवृद्धि करवा अर्थात विश्व दरबार में आम संस्कृति सबुठ श्रेष्ठ बोली कि तार सम्मान को वृद्धि करवा हूँ मौलिक शिक्षार प्रथम उद्देश्य एवं द्वितीय उद्देश्य हूँ मौलिक शिक्षार धंदामूलक शिक्षा स्थान पाई यह शिशु व्यक्ति को स्वावलम्बी करने आर्थिक भाव स्वावलम्बी करें जेहेतु से अर्थव्यवस्था अभाव बहुत से पाने मौलिक शिक्षार धंदामूलक शिक्षा शिक्षा प्रदान करता यथा सूता काटा बगिचा कम विभिन्न प्रकार हस्तशिल्पी कर्म इत्यादि धंदामूलक कार्य स्थान पाई जेहेतु पिला बेलू शिशु किंवा व्यक्ति छोट बेलू से विषय ज्ञान आहरण करूला फल भविष्य से कौन से एक व्यवसाय कर सक्षम होता तेणु मौलिक शिक्षा शिशु को स्वावलम्बी करने सहित आर्थिक भाव स्वावलम्बी करता है फल से भविष्य यह उपार्जन कर विक्रय करके आर्थिक भाव स्वावलम्बी हो पार तापर दे व्यक्ति शिशु शारीरिक मानसिक आध्यात्मिकता सामग्रिक विकास करें मौलिक शिक्षा जेहेतु आम व्यक्तिर मौलिक मौलिक शारीरिक मानसिक आध्यात्मिकता आदि विकास करें तेणु मौलिक शिक्षार मुख्य लक्ष्य हूँ शिशुर शारीरिक मानसिक आध्यात्मिकता आदि विकास लक्ष्य तेणु यही शिक्षा व्यक्तिर सामग्रिक विकास होता है व्यक्ति चरित्र गठन जेहेतु विद्यालय सदा बेले सत्य प्रेम अहिंसा उपाय पिला शिक्षा प्रदान कर फल शिशुटी नम्र एवं निज उत्तम चरित्र गठन कर
सफल हेब। नैतिक आध्यात्मिकता शिक्षा द्वारा सुनागरिकता सृष्टि करिबा अर्थात मौलिक शिक्षा व्यवस्था आवश्यक विद्यालय शिक्षा व्यवस्था रही है फल शिक्षक एवं शिक्षार्थी एका संग रहा द्वारा नैतिक और आध्यात्मिक शिक्षा शिक्षा द्वारा सुनागरिकता वृद्धि होता है फल सुनागरिकता तहार सृष्टि होता है। यहाँ आम पढ़ा मौलिक शिक्षार पाठ्यक्रम। मौलिक शिक्षार पाठ्यक्रम प्रथम मातृभाषा। मातृभाषा मध्यम शिक्षादान करने गांधीजी गुरुत्व देते मातृभाषा मध्यम शिक्षादान कले शिक्षादान सफल हुए और शिक्षार्थी भल भाव हृदय करेंगे। साधारणतः कथा गोटे शिशु किंवा व्यक्ति कौन से एक विषय वस्तु को बुझा निम्ते मातृभाषा सहज होता है परवर्त समय ता मनरे कौन प्रकार प्रश्न उकी मारे से मातृभाषा मध्यम हिं शिक्षक प्रश्न पचारे से विषय भल भाव बुझे तेणु मातृभाषा मध्यम पिलाटी बा शिशुटी शिक्षा ग्रहण कले फल शिक्षक एवं शिक्षार्थी मध्य भावर आदान प्रदान सठिक भाव हो पार तेणु महात्मा गांधी मातृभाषा मध्यम शिक्षादान करने को गुरुत्व देते। द्वितीय भाव हूँ सामाजिक पाठ। सामाजिक पाठ हूँ इतिहास भूगोल राजनीति विज्ञान इत्यादि पाठ्यक्रम विषय पसंद था मातृभाषार विषय ज्ञान देवा सहित सामाजिक पाठ तथा आमर इतिहास एवं राजनीति विज्ञान भूगोल इत्यादि पाठ्यक्रम विषय में प्रचलित था। परवर्ती पाठ हूँ गणित। जेहे गणित थिला ज्यामिति परिमिति संख्या गणना बीजगणित आदि पाठ्यक्रम स्थान पाई पिलाटी खाली रोजगारक्षम हेले हो पारना रोजगार परिचालना करने गणित ज्ञान आवश्यकता रही है से महात्मा गांधी ज्यामिति परिमिति संख्या गणना बीजगणित आदि इत्यादि पाठ्यक्रम स्थान पाई। तापर मौलिक धंदा। मौलिक धंदा हूँ कुंभार कम कृषि कम मछचाष बेत कम सूताकटा बगिचा कम इत्यादि मौलिक धंदा रक्तभूत अटे। यही मौलिक धंदा द्वारा ही शिशुटी भविष्य में स्वावलंबी बा रोजगारक्षम हो पारि थाए। तापर हूँ साधारण विज्ञान। साधारण विज्ञान प्राणी विज्ञान उद्भिद विज्ञान परिवेश विज्ञान रसायन विज्ञान शरीर तत्व स्वास्थ्य रक्षा आदि साधारण विज्ञान मौलिक स्थान पाई जेहेतु आमर आम प्राणी विज्ञान प्राणी उपर उद्भिद किसी ना निज शरीर विषय जानवर अधिकार रही है से महात्मा गांधी साधारण साधारण विज्ञान अन्य एक पाठ्यक्रम जोड़ी रखी। यापर आम शिक्षादान पद्धति विषय पढ़ेगा। महात्मा गांधी मातृभाषा मध्यम शिक्षादान करने को गुरुत्व देते आम आगे मत पढ़ी आसते महात्मा गांधी मातृभाषा मध्यम पढ़ापी शिशु गुरुत्व देते छात्र एवं शिक्षक मध्य सुसंपर्क तथा सहसंपर्क नीति रहा आवश्यक बोली उपलब्धि करते। मातृभाषा मध्यम शिक्षादान हवा द्वारा फल छात्र एवं शिक्षक मध्य सुसंपर्क तथा सहसंपर्क नीति रहा आवश्यक बोली उपलब्धि मन कले प्रत्येक विषय को बुझापी पारिपार्श्विक वस्तुराज को उदाहरण भाव दर्शाई प्रत्येक वस्तु को बुझाई पारिपार्श्विक वस्तु आदि को उदाहरण भाव बुझाई ता सुफल हो महात्मा गांधी अनेक समय थ्री एच एस नीति। थ्री एच एस नीति हूँ हेड हार्ट हैंड कथा कही हेड हार्ट हार्ट हैंड कथा कही अध्ययन समय शिशुटी हेड हार्ट हैंड सक्रिय रखा उचित अध्ययन समय शिशु को पूर्ण स्वाधीनता प्रदान करने स्नेह आदर शिक्षादान करने को सदस्य दावी करते अर्थात शिशुटी जितेबाला शिक्षा ग्रहण करार हेड मान मुंड हार्ट मान हृदय हैंड हैंड मान हाथ सक्रिय संपूर्ण रूपे सक्रिय रखा उचित अध्ययन समय शिशु पूर्ण स्वाधीनता प्रदान करने स्नेह और आदर शिक्षादान कर सर्वदा दावी करते। हाउ पाने आज आम एति पढ़ा बाकी नेक्स्ट क्लास रे पढ़ा तो जहाँ जो भी डाउट रोचे तो तुम्हें माने मते कमेंट सेक्शन में कहीपर मु आउ थे पढ़ेदेवि कि डाउट क्लियर करदेवि आज पाई।